हाय फ्रेंड्स, वनिता कुरेशन में आज आपका फिर से स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है श्वास रोग के बारे में, जिसमें जुकाम, नज़ला, साइनोसाइटिस, गला भारी रहना, श्वास रोग ये सब शामिल है। तो आज घर में ही बहुत सामान रहते हैं, घरेलू चीज़ से ही आज मैं बताने जा रही हूँ ट्रीटमेंट। तो उसके बारे में आप जानकारी लीजिए और इसका ज़रूर फ़ायदा उठाइए। तो इसमें क्या है, चोकर सभी लोग जानते होंगे। गांव में जो आटा छानते हैं उसके बाद जो निकलता है चोकर, उसको चोकर बोलते हैं। जो उनके मोटे मोटे निकलते हैं दाने जैसे, छिलके जैसे, तो उनको चोकर बोलते हैं। तो उस चोकर का भी बहुत लाइफ स्टाइल के लिए बहुत ज़रूरी है। कभी भी आटा को छान करके ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। चोकर शामिल रहने से क्या होता है, वो पेट भी साफ़ करता है और फ़ायदेमंद भी है। उसी चोकर के द्वारा आज मैं ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ नज़ला, जुकाम, खांसी का। तो उसके बारे में भी आप जानकारी लीजिए और ज़रूर इसको फॉलो कीजिएगा। आप आजमा करके देखिएगा। तो उसमें क्या है, थोड़ा सा चोकर ले लेंगे, 2-4 चम्मच या 1 चम्मच जो भी है। उसमें 4-5 पत्ते तुलसी के, 4-5 काली मिर्च के और थोड़ा अदरक कूट करके इनको चारों को मिला करके हम काढ़ा बनाएंगे। 1 गिलास पानी को डाल के उसको उबालेंगे। जब पानी उबलकर 1 कप जितना बच जाए तो उसको छान करके उसमें आप शहद भी डाल सकते हैं या काला नमक भी डाल सकते हैं, सेंधा नमक भी डाल करके आप स्वाद के अनुसार आप उसको पी सकते हैं। तो हल्का गर्म पीने से क्या होता है, रात्रि में सोने से पहले यह तैयार करके पी लीजिए। तो क्या है कि आपको थोड़ा बहुत आराम मिलेगा उसमें। तो एक तो ये हमारा चोकर का हो गया। और ऐसे में ऐसे लोगों को जिनको श्वास के रोगों की परेशानी होती है, उनको विटामिन सी ज़रूर लेना चाहिए। विटामिन सी की टैबलेट भी मार्केट में उपलब्ध है, तो विटामिन सी की टैबलेट ज़रूर लेनी चाहिए। और आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाई जाती है। तो आंवला जूस अगर मार्केट से ला सकते हैं तो सही है, नहीं तो आंवला जूस अगर फ्रेश बनाना चाहते हैं तो 2 आंवला काटिए, मिक्सी में डालिए, आधी कप या 1 कप पानी डालिए, उसका छन्नी की सहायता से छान के या कपड़े से छान करके उसको आप फ्रेश आंवला जूस भी पी सकते हैं। तो उससे क्या है, बहुत सा बेनिफिट मिलता है इसमें। और विटामिन सी की टैबलेट तो अभी जितने कोरोना काल में तो विटामिन सी की टैबलेट ही ज़्यादा लोग खाते हैं। तो अगर आंवला का जूस पी सकते हैं तो और अच्छी बात है उसके साथ। और खुद का मेरा आजमाया हुआ है, अगर रात में ज़्यादा खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है, रात को सोने में परेशानी हो रही है, चुटकी भर एकदम थोड़ा सा इतना काली मिर्च का पाउडर मार्केट में भी उपलब्ध है, घर में भी बना सकते हैं। और 1 चम्मच शहद में मिला करके उसको बस उसको खा के और उसके बाद कोई भी पानी वगैरह नहीं पीना है, उसका सो जाइए। तो क्या है, आपका कफ जमा हुआ भी थोड़ा ढीला होता है और रात में आराम से आप सो भी सकते हैं। तो आज इसके बारे में बताई हूँ, आप इसको आजमा करके ज़रूर देखिएगा और बताइए इससे क्या फ़ायदा आपको होता है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही मैं आपके लिए छोटे छोटे वीडियोज़ लेके आती रहूँगी, छोटे छोटे नुस्खे बताती रहूँगी। आप इसको ज़रूर फॉलो कीजिए, वॉच कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।